हमिंग आ रही है दोस्तों, इस तरह से हमिंग आती है दोस्तों। भाई का मेरे पास कमेंट आया था, उनने मुझसे डायरेक्टली बोला था कि हमारे पास 56 वाली प्लेट है, मैंने बाय करी है, मतलब ऑनलाइन परचेज करी है, पर उसमें हमिंग का साउंड तो ज़्यादा होता है, पर वॉल्यूम मतलब जो हमारा सॉन्ग होता है उसकी आवाज़ थोड़ी कम होती है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है, वो हम सिचुएशन किस तरह हम ठीक कर सकते हो। तो अगर डॉक्टर भी तभी बीमारी की पूरा इलाज कर सकता है, उसे पता हो बीमारी है कौन सी। वैसे ही हमें अपनी प्लेट के अंदर की जो बीमारी है वो हम बीमारी को पता किस तरह लाएंगे, तो हम आज की उसके ऊपर बात करेंगे। मतलब हम जो हमारी हमिंग है हम उसको किस तरह ठीक भी कर सकते हैं, और उससे पहले तो हम कमी इसकी जानेंगे कमी आती क्यों है। तो ये हो गया हमारे स्पीकर के वायर, तो हम स्पीकर के वायर भी इसमें अटैच कर देंगे दोस्तों। इस तरह से हमने अपने स्पीकर के वायर भी अटैच कर दिए दोस्तों। हम यहाँ पर अपने कार्ड भी लगा देंगे दोस्तों। अगर दोस्तों मैं आपके लिए अपने डेक के अंदर लगाकर आपको समझाऊंगा तो आप नहीं समझ पाएंगे, इसलिए आप इस चीज़ को किस तरह से दूर कर सकते वो मैं आपको बता दूं। ये हमिंग हमारी होती प्लेट से, अगर आप एक वायर जैसे वो लगा देते हो अर्थ का, तब भी हमारी हमिंग आती है, वैसे भी हमारी हमिंग आती है। तो अब हम क्या करना है, हमको यहाँ पर एक वायर और अटैच करना है, मतलब ऑडियो देने के लिए। एंटीना का तार होता है, तो ये आप गलती से भी इसमें ना लगाएं। अगर आप ये एंटीना का तार को इसमें लगा देंगे या आप इसका माइनस प्लस उल्टा लगा देंगे तब भी आपकी हमिंग आएगी। पहली तो आपको कमी यहाँ से जान लेनी है, कार्ड से हमारी कमी आ जाती है। कभी कभी ऐसा होता है जैसे हम यहाँ से हम अर्थ दे देते हैं, जैसे हमने यहाँ से तो अर्थ दे दिया पर हम यहाँ से अर्थ नहीं देते दोस्तों। अब जो कार्ड आते हैं वो हमारे थोड़े से अलग कार्ड आते हैं। जो हमारा पहला कार्ड आता था उसमें हम यहाँ से भी चला सकते थे कार्ड को, मतलब जी ग्राउंड आप देख रहे हो, हम यहाँ से भी कार्ड को चला सकते हैं। अब हमारा यहाँ पर एक एक कंडेंसर वगैरह इसमें थोड़ा लगा रहता है ना, उसके दौरान आईसी तक हमारी स्किप पिन जाती, तो आईसी से मतलब ये अब अटैच नहीं आता इससे। तो दोस्तों अब इससे डायरेक्ट ही नहीं आते, थोड़ा अलग अलग हो गए। अगर मैं इसको डेक में लगाकर आपको समझाता तो आप नहीं समझ पाएंगे, इसीलिए मैं आपको सब कुछ अलग से कनेक्शन कर करके समझाता जा रहा हूँ। तो हमने अर्थ पे यहाँ पे दे दिया है। अब दोस्तों एक वायर हम लेंगे ये ऑडियो के लिए दोस्तों। ये हमारा आप जो देख रहे हो इसमें लिखा है LO, मतलब L में लेफ़्ट ऑडियो ऐसा होता है, लेफ़्ट ऑडियो लेफ़्ट राइट ऐसा होता है दोस्तों इसमें भी। ठीक है दोस्तों, हमने यहाँ पर ये ऑडियो ले लिए। यहाँ पर तो जैसे कि हमारे यहाँ पे हमने कार्ड लगा लिया है। जब कभी भी कोई नई प्लेट खरीदो तो पहले आप उसमें इस तरह से कनेक्शन करके उसे आप पहले चेक कर लो, उसके बाद ही आप उसमें डेक में लगाएं। तो डेक में लगाने के बाद क्या होता है कि हमारा कार्ड यहाँ पर चल चुका है दोस्तों। हम यहाँ पर अपना पाइंडर भी लगा देते हैं। ये हमारा सॉन्ग प्ले हो गया, पर हम थोड़ा साउंड इसका कम कर लेते हैं, हम डायरेक्टली से चेक करने वाले हैं। 28 30 मतलब 18 19 ठीक है। अब दोस्तों हमारे यहाँ पर ऑडियो आ रही है, ऑडियो मतलब यहाँ पे आ रही है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे एक बार लगाना है, मतलब हमारा यहाँ पे सही बज रही है। हमारी आईसी ये होता है आईसी का टर्मिनल। आपको पहले तो उसमें ये चेक करना है हमारी आईसी तक ऑडियो आ रही है नहीं आ रही। अगर आईसी तक ऑडियो आपकी यहाँ पर सही, अगर आईसी तक अगर आपकी ऑडियो सही नहीं बजती है तो आपको यहाँ पर रिपेयरिंग करनी है। यहाँ पर आपको मतलब चेक करना है क्या हमारी कमी है। उसके बाद हमारा एक स्टेप और होता है, वो मैं आपको समझाऊँ। आपको इस तरह जब वॉल्यूम पकड़ो तो आपको समझ जाना ये वाला हमारा ग्राउंड है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये हमने ग्राउंड पे लगा देना है। और अगर आपको दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। कोई एक वीडियो बनाने में भी टाइम लगता है, बार बार टाँके लगाना, बार बार टाँके छुटाना, उनमें भी हमें टाइम लगता है। अब हम यहाँ पर वायर लगा देंगे अपना, हमारे यहाँ पे करंट आ गया दोस्तों। हमारा यहाँ पे ऑडियो, अब हम ऑडियो बढ़ाएंगे तभी हमारी ऑडियो आएगी। ठीक है दोस्तों, कोई हमारी वो दूसरी आईसी का ऑप्शन है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं हमिंग क्यों आती है दोस्तों, अब आप समझें। ठीक है दोस्तों, अभी देखना आपका एम्पलीफायर में इस तरह से हमिंग आ रही होगी, तो जिसने भाई ने मेरे को कमेंट करा था उसमें इस तरह से आ रही। अब हम इस चीज़ को किस तरह सही कर सकते हैं हम वो बताएं आपको। अभी हमारे इसमें कनेक्शन में हमिंग आ रही है। ठीक है दोस्तों, जब आप कार्ड वगैरह लगाते हो, जब यहाँ पर वॉल्यूम लगाते हो तो आपको बेस टेबल चेक करना है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप अपनी प्लेट को चेक कर सकते हो। मतलब
आपको पहले अपने स्पीकर वायर लगाना है, कार्ड के वायर लगाना है और आपको एक वॉल्यूम को लगाना है, मतलब जो आपकी 6 पिन वाली वॉल्यूम, चाहे 6 पिन वाली को लगाना है। 6 पिन वाली का आपको पता ही होगा, एक इसमें लगेगा और एक इसमें लगेगा और एक ग्राउंड में लगेगा, ठीक है। दोस्तों इस तरह से हमारी चेक होती है। पहले आपको आईसी का चेक करना है, इसके बाद इसे चेक करना है। अगर तब भी आप जैसे हम कभी इसमें अपनी वॉल्यूम को अटैच नहीं करेंगे तब हमारी हमिंग आएगी। अब मैं यहाँ से छुटा के यहाँ पर वॉल्यूम लगाए तो वो हमारी हमिंग खत्म हो जाएगी ऑटोमेटिक। या कभी हम क्या करते हैं, अपने बस जैसे हमारा ये वाला ग्राउंड है तो हम कभी इसका ग्राउंड लेके यहाँ लगा देते और इस पर हम दोनों लगाते, तब भी हमारी हमिंग आती है। इसीलिए आप भाई सबसे पहले क्या करना, अपने वॉल्यूम के कनेक्शन को आप चेक करना। अपने वॉल्यूम के कनेक्शन है, पहले तो आप सब वॉल्यूम के कनेक्शन यहाँ से हटा देना। जैसे आपकी वॉल्यूम में जैसे हमिंग आ रही है तो आपको पहले तो वॉल्यूम के सारे कनेक्शन हटा देना। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया था इस तरह से आप चेक करना, तो इसी तरह से आप पहले उसे चेक करना हमिंग आ रही है नहीं। इसे लगाएंगे तो हमारी हमिंग खत्म हो जाएगी जो हमारी आ रही थी। तो आपको उसी तरह से वॉल्यूम के वायर लगाना है। तो आपको ये वाला वायर इसमें लगाना है, ये वाला वायर इसमें लगाना है, ये वाला आपको लेके जाके ग्राउंड में लगा देना है। इस जैसे ये वाला वायर इसमें लगाना है, ये वाला इसमें लगाना है और ये वाला हमें ग्राउंड में ले जाना है। उसके बाद आपके सही कनेक्शन होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर भाइयों के साथ यही होता, हम बेस टेबल में थोड़े उल्टे कनेक्शन कर देते, इसीलिए हमारी हमिंग आती। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तो बाय बाय दोस्तों। मैं इस तरह की अच्छी वीडियो लेके आता रहता हूँ, मेरे को कमेंट करके जरूर बताना आपको किस टॉपिक को वीडियो चाहिए।